ये देखिए दोस्तों, जब बारिश होना था तो नहीं हुआ। अब गेहूँ सरसों सब कुछ हो गया। तो देखिए कैसे बारिश हो रहा है। यहाँ पे देखिए ये सारा सरसों है और यहाँ पे सब भीग रहा है। इसी में सूरज भगवान भी दिखाई दे रहे हैं। कैसा बारिश हो रहा है।